ये देखिए मैं आपको बता रहा हूँ कि उस दिन मैंने जो फूल के साथ किया था वो मैंने गलत नहीं किया था, क्योंकि जो फूल ऐसे मुरझा जाते हैं तो हम उसे ऐसे निकाल सकते, तो ये ऐसा ख़राब हो जाएगा और उसे हम नहीं निकालेंगे तो ऐसा रहेगा, ऐसे ये काला पड़ जाएगा इस तरह से, और ये ऐसे मतलब कि हमसे तोड़े या ना तोड़े इसका यही हल होना है। और नॉर्मली ये ऐसा रहता है, मतलब कि स्टार्टिंग में